हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 राम हरे राम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे कृष्ण हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 राम राम हरे कृष्ण हरे राम हरे राम राम हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम हरे हरे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वसु हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण छत्तीस प्रभु हरे कृष्ण कुंदन धनंजय अभिनव सोनो आत्मराम प्रभु आप आगे हरे कृष्ण ओके सो विल स्टार्ट ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्यम् नरं चैव नरोत्तमम् देवीं सरस्वतीं व्यासम् ततो जयामुदीरयेत् अष्टप्रायसु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवते उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिके नमो विष्णुपादाय कृष्ण
We're reading from Srimad Bhagavad Gita as it is, chapter 2, contents of Gita summarized, text number 52. Sono is reading. Sono? Hare Krishna. Translation. When your intelligence has passed out of the dense forest of delusion, you shall become indifferent to all that has been heard and all that is to be heard. Purport. There are many good examples in the lives of the great devotees of the Lord of those who became indifferent to the rituals of the Vedas. Simply by devotional service to the Lord, when a person factually understand Krishna and his relationship with Krishna, he naturally becomes completely indifferent to the rituals of fruitive activities. Even though an experienced Brahmana Sri Madhavendra Puri, a great devotee and a career in the line of the devotee, says, Sandhya Vandana Bhadram Astu Bhavato Bhav Sanana Tu Bhayam Namo Bhav Deva Pitrasa Ka Trapnam विधाउ नहम कसम कसाम्यातम यात्रा कवापि निस्यादा यादव कुलतो कुलतमास्या कामसा देवस्य सम्राम सम्राम अघम हरामि समारम समारम अघम हरामि तद अलम मान्य किम अनैनमि. Oh, my prayer, 3 times a day, all glory to you. Oh, bathing, I offer my obeisance unto you. Oh, demigods, oh, four fathers, please excuse me for my inability to offer you my respect. Now, wherever I sit, I can remember the great descendant of the Yadu dynasty, Krishna, the enemy of Kamasa, and thereby I can free myself from all sinful bondage. I think this is sufficient for me. The Vedic rite,
The Vedic rites and ritual are imperative for neophytes comprehending all kind of prayer three times a day, taking a bath early in the morning, offering respect to the forefather. It's but when one is fully in Krishna consciousness and is engaged in his transcendental loving service, one becomes indifferent to all these regulative principles because he has already attained perfection. If one can reach the platform of understanding by service to the Supreme Lord Krishna, he has no longer to execute different types of penances and sacrifice as recommended. In relative revealed sacrifices, and similarly, if one has not understood that the purpose of the Vedas is to reach Krishna and simply engage in the rituals, etc., then he is uselessly wasting time in such engagements. Person in Krishna consciousness transcend the limit of Shabda Brahma or the range of the Vedas and Upanishad. Hare Krishna. Thank you very much. So कल हम लोग डिस्कस किए थे, कृष्ण बता रहे थे कि अगर हम भक्ति में रहेंगे तो जैसे बता रहे हैं कि जैसे बड़े बड़े मुनि ऋषि वो लोग अपना दे बिकेम फ्री फ्रॉम द रिजल्ट्स ऑफ देयर मटेरियल एक्टिविटीज. सो दिस इज द वे, दैट मीन्स भक्ति में रहकर ही हम लोग अपने आप को मुक्त कर सकते हैं एंड वी कैन अटेन द वैकुंठ. कल हम लोग डिस्कस कर रहे थे कैसे एक व्यक्ति जो भक्ति करता है और भक्ति में धीरे धीरे जब प्रोग्रेस करता है उसको भव सागर जो है, भागवतम से प्रभुपद बताए थे कल, भव सागर जो है एक बच्चा जो बछड़े होते हैं उनके जो पैर के निशान बन जाते हैं भूमि में, उसमें जितना पानी रहता है वैसे ही उनको सदृश पड़ता है. इसलिए भगवान के चरण कमल में जो स्थिर हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है. तो आज कृष्ण बता रहे हैं कि जब हमारा इंटेलिजेंस जो घना अंधकार है, माया अंधकार, जो माया रूपी अंधकार में हमारा इंटेलिजेंस अगर बाहर आएगा, then we shall become indifferent to all that has been heard and all that is to be heard. ये घने अंधकार से कैसे बाहर आएगा? बाहर आने के लिए बहुत सारे रेगुलेटिव प्रिंसिपल्स हम लोगों को बताया गया है शास्त्रों में, तो उनको फॉलो करने हैं. धीरे धीरे उसको जब फॉलो करेंगे, when you establish ourselves in Krishna consciousness, then automatically ये जो घना अंधकार है वो दूर हो जाएगा. चैतन्य महाप्रभु बताते हैं, कृष्ण सूर्य शम माया अंधकार, जहां कृष्ण तहां नाही मायार अधिकार. अंधकार एक्चुअली रोशनी से ही बनाया हुआ है, रोशनी से ही जन्म लेता है अंधकार. कैसे? प्रभुपाद बताते हैं जैसे रोशनी जहां पे नहीं होगा वहां अंधकार रहता है, रोशनी जैसे ही आएगा अंधकार दूर हो जाता है. इसलिए रोशनी के अब्सेंस ही अंधकार है. इसलिए अंधकार जो है किससे पैदा हुआ? रोशनी से पैदा हुआ.
और जहां पे रोशनी रहेगा उधर अंधकार रह नहीं सकता है। तो एग्जैक्टली वैसे ही जहां पे कृष्ण रहेंगे वहां पे माया कभी नहीं रहेगी। जैसे हम लोग देखते हैं सूर्य, सूर्यदेव से जो बादल हैं, क्लाउड्स हैं, ये बनते हैं, सूर्यदेव से ही बनते हैं ना, जैसे वाटर साइकिल से ही बनते हैं, पानी को वेपर करके फिर वो क्लाउड बनता है, क्लाउड्स में कन्वर्ट होता है, ट्रांसफॉर्म होता है, फिर ये क्लाउड जो है ये घूमता रहता है। और क्लाउड जहां पे जाते हैं ये सूर्यदेव को और हमको ही कवर करते, सूर्यदेव को तो कवर नहीं कर सकते हैं, क्लाउड्स जहां जाते हैं वहां कवरिंग लाते हैं, इसके ऊपर हमारे ऊपर, हम लोगों के ऊपर। ये क्लाउड का जो कवरिंग है ये हम लोगों के ऊपर रहता है, जबकि क्लाउड किससे बना है, सूर्यदेव से। और जैसे ही सूर्यदेव के प्रकाश आता है ये क्लाउड भी धीरे धीरे दूर होने लगता है। तो ऐसे ही वैसे ही जब धीरे धीरे कृष्ण हमारे हृदय में, यद्यपि वो हमेशा हमारे साथ हैं, हमारे हृदय में विद्यमान है, लेकिन हम लोग और कृष्ण के बीच में एक बड़ा घनीभूत क्लाउड है, उसको दूर करना है। यदि भी कृष्ण हमारे साथ हमेशा रहते हैं, वो हमको कभी नहीं छोड़े, हमारे हृदय में हमेशा रहते हैं, हम सारे जीवों के हृदय में कृष्ण है, सबको बुद्धि देते हैं, वो इंटेलिजेंस देते हैं, मेमोरी देते हैं, फॉरगेटफुलनेस देते हैं, बुद्धि देते हैं, सब देते हैं, लेकिन हम लोग उसको फील नहीं कर पा रहे कि सही में क्या कृष्ण है हमारे साथ, हमारे हृदय में है सही में, क्योंकि हम लोग कवर्ड है, वी आर कवर्ड बाय द डार्कनेस ऑफ इग्नोरेंस। जो माया रूपी अंधकार है, जो अज्ञानता का अंधकार है, वो हमारे हृदय में कवर करके रखा है हमको, तो हम लोग कहाँ देख पाएंगे कृष्ण। तो इसलिए वो अंधकार को दूर करने के लिए हमको उससे बाहर आना पड़ेगा। बाहर आने के लिए हमको क्या करना है, जो भी शास्त्र में रेगुलेटिव प्रिंसिपल्स हैं, या फिर हमारे आचार्य लोग या भगवद गीता में कृष्ण जो बोल रहे हैं, उसको हमारे लाइफ में, हमारे जीवन में उतारना है। लेकिन यहाँ कृष्ण बोल रहे हैं कि there are many good devotees, they become indifferent to the rituals of the Vedas simply by the devotional service of the Lord. ये हम लोग पहले भी देखे थे, पहले भी एक वर्ष में पढ़े थे हम लोग, कि जो व्यक्ति वो जानता है कि वेदों का सार क्या है, वेदों का रहस्य क्या है, वेदों का निचोड़ क्या है, उस व्यक्ति को वेदों में जो रिचुअल्स है उसको फॉलो करने की जरूरत नहीं। कृष्ण इसलिए बोलेंगे, हम लोग आगे भी पढ़ेंगे 15 अध्याय में, वेदेश्च सर्वे रहमेव वेद्य वेदांत कृत वेद विदेव चाहम। इसलिए वेद का जो लक्ष्य है, वैदिक स्टडी और वैदिक नॉलेज, उसका लक्ष्य है भगवान कृष्ण को जानना और अपने आप को जानना और अपना संबंध कृष्ण के साथ जानना। सेल्फ रियलाइज्ड होना ही वैदिक नॉलेज का लक्ष्य है। अगर वो किसी को प्राप्त हो गया तो फिर उसको डिफरेंट वेदों में दिया गया कर्मकांड, ज्ञान कांड में दिया हुआ रिचुअल्स को फॉलो करने की जरूरत नहीं। तो यहाँ प्रभुपाद बता रहे हैं, जो भक्ति करते हैं, जो डिवोटी लोग होते हैं, जो लोग भक्ति करते हैं अपना डेली लाइफ में, वो कृष्ण को हमेशा स्मरण करते हैं हमेशा स्मरण करते हैं। जैसे सुबह उठते ही उनको कृष्ण स्मरण आते हैं, कृष्ण स्मरण, सुबह उठते ही नहाना है, नहाना किस लिए है, क्यों नहाना है, क्योंकि कृष्ण को उठाना है, कृष्ण को उठा के आरती करना है, फिर रसोई घर में जाना है, क्यों रसोई घर में जाना है, किचन में जाना है,
क्योंकि कृष्ण के लिए भोग बनाना है, कृष्ण के लिए प्रसाद बनाना है, भोग बनाना है, भोग ऑफ कृष्ण खाएंगे। ये कॉन्शियसनेस हमेशा रहता है जिनके पास, वो हमेशा कृष्ण कॉन्शियसनेस में रहते हैं और अपना डेली एक्टिविटी में ही वो कृष्ण भावनामृत में रहते हैं हमेशा। तो उनको जो वेदों में दिया हुआ रिचुअल्स फॉलो नहीं करेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, बिकॉज दे आर ऑलवेज कनेक्टेड विद कृष्ण एंड दे आर ऑलवेज इन द ट्रांसेंडेंटल प्लेटफॉर्म, स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म में वो लोग रहते हैं। जो कि तीन गुणों से परे हैं, जो व्यक्ति ये तीन गुणे से परे, तीन गुण के ऊपर है, उस व्यक्ति को वेदों में दिया हुआ रिचुअल्स को फॉलो करने की जरूरत नहीं, प्रभुपद ही बता रहे हैं। When a person factually understands Krishna and his relationship with Krishna, he naturally becomes completely indifferent to the rituals of fruitive activities. Even though an experienced Brahman, Sri Madhavendra Puri, a great devotee and acharya in line of devotees says, हम लोग देखे हैं जनरली सन्यासी लोग जो होते हैं उनको कभी, हम लोग जैसे बहुत सारे रिचुअल्स हमारे घर में फॉलो करते हैं, जैसे किसी का जन्म हुआ तो कुछ होता है, पूजा वूजा करते हैं, फिर जब किसी का मृत्यु होता है बहुत सारे रिचुअल्स फॉलो करते हैं, फिर हर साल श्राद्ध करते हैं, है ना। लेकिन सन्यासियों को ये करने की जरूरत नहीं है। जो बड़े बड़े सन्यासी हैं, बड़े भक्त हैं कृष्ण के, उनको ये जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी दे आर इन द ट्रांसेंडेंटल प्लेटफॉर्म, 24 आवर्स दे आर कनेक्टेड विद कृष्ण, उनको ये जरूरत नहीं है करने की। तो इसलिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि जो व्यक्ति, इसलिए माधवेंद्रपुरी बोल रहे हैं इस वर्स में कि Oh my prayers 3 times a day, all glories to you. 3 बार प्रेयर करनी चाहिए आज पर द शास्त्री की इंजंक्शन। Oh bathing, I offer my obeisances unto you. We should take our bath regularly. जो लोग प्रैक्टिस करते हैं 3 times नहाते हैं मंदिरों में, हमारे भक्त लोग हम देखें 3 बार वो नहाते हैं, सुबह, दोपहर को, शाम को, क्योंकि उनको भगवान की सेवा करनी होता है, हर बार वो नहाते हैं। एक बार खान प्रसाद ले लिए मतलब फिर से उनको नहाना है भगवान की सेवा के लिए जाने के लिए, तो 3 बार प्रसाद लेते हैं, 3 बार नहाते हैं। सुबह उठ के तो 1 बार नहाते हैं, फिर प्रसाद लेने के बाद फिर दोपहर को जब सेवा में जाते हैं फिर दोपहर को भी नहाते हैं, फिर दोपहर बाद फिर शाम को जब ये त्रिसंध्या में नहा के 3 बार प्रेयर करते हैं, ठीक है। ओ बैदिंग, आई ऑफर माई ओबेशंसेस, ओ डेमिगॉड्स, ओ फोर फादर्स, प्लीज एक्सक्यूज मी फॉर माई इनएबिलिटी टू ऑफर यू माई रेस्पेक्ट्स। माधवेंद्रपुरी बोल रहे हैं कि मैं अनेबल, आई एम अनेबल टू ऑफर माई रेस्पेक्ट टू यू नाउ, वेर एवर आई सी इट आई कैन रिमेम्बर द ग्रेट डिसेंडेंट ऑफ यदु डायनेस्टी कृष्णा, द एनिमी ऑफ कंस, and thereby I can free myself from all sinful bondage. I think this is sufficient for me. Madhavendra Puri बोल रहे हैं कि मैं हमेशा कृष्ण को ही याद करता हूँ, जहाँ जाता हूँ, जहाँ बैठता हूँ, जहाँ जो भी कुछ करता हूँ। बड़े उच्च कोटि के भक्त थे माधवेंद्र पुरी, हम कभी पढ़ेंगे उनके बारे में, जिन्होंने खीरोचोरा गोपीनाथ, जो उड़ीसा में है, खीरोचोरा गोपीनाथ जो रेमुणा में है, खीरोचोरा गोपीनाथ प्रसिद्ध है इसलिए माधवेंद्रपुरी के लिए, जो माधवेंद्रपुरी के लिए स्वयं खीरोचोरा गोपीनाथ, जो गोपीनाथ थे वहां, वो खीर चुरा कर रखे थे अपने भक्त को देने के लिए माधवेंद्रपुरी जी को, तो इसलिए उनका नाम पड़ेगा खीरोचोरा गोपीनाथ। बड़े बहुत बढ़िया का ये है, पास टाइम है, हम लोग कभी और डिस्कस करेंगे। इतने उच्च कोटि के भक्त जिनके लिए कृष्णा स्वयं
खीर को चुरा कर रखते हैं माधवेंद भक्त के लिए, वो कितने बड़े भक्त होंगे हम लोग समझ सकते हैं। माधवेंद्रपुरी जब थे, थोड़ा सा मैं बताया था वो स्टोरी, आप लोग अच्छा भी लगेगा। माधवेंद्रपुरी जब गए थे गोपीनाथ रेमुणा में, तो उधर वो देखे बड़ा सुंदर खीर का भोग ऑफरिंग हो रहा है, तो माधवेंद्रपुरी सोचे बढ़िया प्रसाद है इतना सुंदर, उनको थोड़ा इच्छा भी हुआ। इच्छा होने के बाद उन्होंने लेकिन बड़ा लज्जित हुए कि मैं क्या कर दिया, भगवान को भोग, हमारे कृष्ण को भोग लग रहा है और मैंने आशा भी कर दिया, लोभ भी कर दिया। तो उन्होंने तुरंत वो जगह छोड़कर, मंदिर छोड़कर दूर चले गए, जाके कहीं और घूम रहे थे। तो इधर जब ऑफरिंग हो गया पूरा कंप्लीट, तो जो ब्राह्मण थे वहां वो खीर को उठा के ले आए। फिर रात को वो ब्राह्मण को गोपीनाथ सपने में आए, उनको बुलाए, बोले कि आओ मेरे दरवाजा खोलो और मेरे कपड़े के नीचे एक खीर का पात्र रखा हुआ है, जो तुमने ऑफर किया था वो मैंने रखा है, और ये जो पात्र है इसको मैंने रखा है मेरे भक्त के लिए, जो आया था इधर लेकिन उसने खा नहीं पाया खीर को प्रसाद। वो बड़ा लज्जित होकर चला गया यहाँ से, उसको लेकर ये लोकेशन भी बता दिया उसको कि उसको लेके अब जाओ उधर उस जगह पे, वहां पे जाके इस खीर को दे के आओ। तो ब्राह्मण बड़े चकित हो गए, उठ के तुरंत गए, जाके देखे सही में गोपीनाथ के पैर के नीचे, कपड़ों के नीचे एक खीर का पात्र रखा हुआ था। वो छोटे छोटे मटके में ऑफर होता है खीर, तो एक पात्र रखे थे, अभी भी वो हो रहा है ऑफर, हम लोग देखेंगे आएंगे तो। खीर चुरा गोपीनाथ, वो पात्र को उन्होंने क्या किया, वो ब्राह्मण जी ने उठा के उसको लेके गए और वहां पे जैसे गोपीनाथ जी बताए थे उस जगह पे जाके जोर जोर से बुलाने लगे, माधवेंद्रपुरी जी कहाँ हैं, माधवेंद्रपुरी जी कहाँ हैं आप, हाँ जोर। तो माधवेंद्रपुरी चकित हो गए, बोले क्या हो गया, मुझे ढूंढ रहे हैं, कुछ अपराध तो नहीं हो गया। उन्होंने उठे, उठ के जाके बोले हाँ मैं ही हूँ माधवेंद्र। उन्होंने बोले कि आप कितने, उन्हें तुरंत उनके पैर में गिर गए, गिर के दंडवत प्रणाम किए, बोले आप कितने महान भक्त हैं, उच्च कोटि के भक्त हैं, और आपके लिए स्वयं कृष्णा जो है, आपके लिए स्वयं कृष्णा ये खीर रखे थे, आपको देने के लिए मुझे ही भेजे हैं। माधवेंद्रपुरी वहां ऐसे उनके आंख से आंसू गिरने लगा मानो कि नदी बह रही हो, ऐसे रोने लगे। बहुत देर तक अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाए, ऐसे रोए कि ये है कृष्ण और उनके भक्त के संबंध। कृष्ण ना अपने भक्त को कभी भूलते हैं, ना भक्त कभी कृष्ण को भूलते हैं। ये संबंध जब हम स्थापित कर लेंगे तो कृष्ण हमको हर स्टेप में, हर मोमेंट में कैसे ना कैसे हमको प्रोटेक्शन तो ऑटोमेटिक है, लेकिन जो प्रेम है, देखिए कृष्ण प्रेम ये है, कृष्ण स्वयं खीर रखकर माधवेंद्रपुरी जी को दे रहे हैं, ये प्रेम नहीं तो क्या है ना। तो इसलिए बेसिक रिचुअल्स एंड राइट्स, इट इज फॉर द कंडीशन सोल्स to elevate themselves to the higher position or higher stage. इसलिए कृष्ण कॉन्शियस में जो लोग प्रैक्टिस करते हैं, वो लोग धीरे धीरे आगे चलते रहते हैं कृष्ण कॉन्शियसनेस में, कृष्ण भावनामृत में। उन लोगों को वैदिक रिचुअल्स को फॉलो करने की जरूरत है, बट न्यू फाइट स्टेज में, बट धीरे धीरे व्हेन दे आर अचीविंग परफेक्शन, जब संन्यास ले लेते हैं उनको फिर जरूरत नहीं होता है, तो इसलिए वो सब पार होके चले जाते हैं। ठीक है, तो यही आज का पर्पट है। कृष्ण बताए हैं कि इग्नोरेंस से बाहर आने के लिए हम लोगों को भक्ति में ही लगे रहना पड़ेगा। जब कृष्ण आएंगे हमारे हृदय में,
सारे इग्नोरेंस का अंधकार दूर हो सकता है। ठीक है, हरे कृष्ण, थैंक यू वेरी मच, यू शुड स्टॉप हियर। हरे कृष्ण, आत्माराम प्रभु, प्लीज यू कैन कंटिन्यू। हरे कृष्ण प्रभु जी, प्रणाम। प्रभु जी, आज हमने पढ़ा, डिस्कस किया कि जहां पर दिन है वहां पर रात नहीं है। कहने का तात्पर्य है कि आप जहां पर भी सूर्य रहता है वहां पे अंधेरा नहीं रहता है। और जो भी लोग कृष्णा कंसियसनेस में रहते हैं उसको माया परेशान नहीं करती है। तो जो है कि कृष्णा कंसियसनेस का प्रैक्टिस करके हम माया रूपी जो बंधन है उससे हमेशा मुक्त रह सकते हैं। अपने जो इंद्रिय है उस पे कंट्रोल कर सकते हैं। तो इंद्रिय रूपी जो हमेशा माया रूपी जो चीज हमेशा इंसान को घेरे रहता परेशान करता है। जो कृष्णा कंसियसनेस फॉलो करते हैं वो जानते हैं कि जो गीता भागवतम फॉलो करते हैं उसको वो जानते हैं कि सारे वेदों का सार, जितना भी वेद पुराण ग्रंथ हैं हमारा, सभी ग्रंथों का सार भगवान का नाम ही है। भगवान से बड़ा भगवान का नाम, ऐसा एक भजन भी है, हरि से बड़ा हरि का नाम। तो सभी वेदों का सार भगवान का नाम ही है। और आपने बहुत अच्छा कथा सुनाया प्रभु जी, माधवेंद्रपुरी जी का, जो कि पूरा कथा तो मैं पहले कहीं सुना था, शायद पूरा याद नहीं है, कि चंदन लेने जाते हैं और वहां पर जो है कि भगवान के लिए, और उनको खीर नहीं मिल पाता है। भगवान जानते हैं कि ये परम भक्त है और उसको सपने में कहते हैं वहां के पुजारी को कि वो मेरा भक्त है जो आया था और वो खीर नहीं खा पाया, उसके लिए खीर वो खुद ही चुरा के रखते हैं। और वहां जाके वो जब पुजारी देखता है तो सचमुच वहां पर खीर रहता है। और ये बहुत ही प्रचलित कथा है। और भगवान कहने का क्या तात्पर्य है कि भगवान अपने भक्त को कभी भी नहीं भूलते हैं। जैसे भक्त अपने भगवान को नहीं भूलता है, उसी प्रकार भगवान भी कभी भी अपने भक्त को नहीं भूलते हैं। जो भी उनके ऊपर संकट आता है वो भगवान की कृपा से दूर हो जाता है। जब हम लगातार धीरे धीरे कृष्णा कॉन्शियसनेस में प्रैक्टिस करेंगे, भगवान का नाम लेते रहेंगे, धीरे धीरे हम ये माया रूपी बंधन से मुक्त होते जाएंगे। जैसे कुछ खुशी का बात हो गया तो बहुत खुश हो गए, और जब दुख का कुछ बात आया तो इतना परेशान हो गए कि अपने भी क्षति पहुंचाए और किसी दूसरे को भी क्षति पहुंचा दिए। तो इतना तक लोगों को मैंने देखा है। तो जो है कि धीरे धीरे जो कृष्णा कॉन्शियसनेस में रहते हैं वो खुशी में ज्यादा खुश नहीं होते हैं और दुखी में भी बहुत ज्यादा दुख नहीं होते हैं। वो स्थिर बुद्धि धीरे धीरे हो जाते हैं। और कंटिन्यूस यही इसका नेक्स्ट स्टेप, बढ़ते बढ़ते अगर कृष्णा कॉन्शियसनेस में वो रहते हैं तो हम लोग के जैसे घरों में जैसे बर्थ होता है, डेथ होता है, काफी सारे रिचुअल्स फॉलो किए जाते हैं। तो और भी कई चीज होते हैं जिसमें बहुत सारे रिचुअल फॉलो किए जाते हैं। तो कृष्णा कॉन्शियसनेस में जो लोग बहुत प्रैक्टिस करते करते वो सब इन सब रिचुअल से भी ऊपर उठ जाते हैं। वो उनको बाद में ये रिचुअल हर जगह, जैसे भगवान माधवेंद्रपुरी जी कहते हैं कि जहां मैं देखता हूँ वहां भगवान ही नजर आते हैं। तो उसको हर चीज में भगवान ही नजर आ रहे थे। तो इसी यही आज हमने डिस्कस किया प्रभु जी कि सारे वेदों का सार जो है वो हरे कृष्णा महामंत्र है और हमें वो लगातार नाम लेते रहना चाहिए। हरे कृष्णा प्रभु जी।
कृष्ण प्रभु जी धन्यवाद प्रणाम। आज हमने देखा कि जो हमारा जो डेथ एंड बर्थ साइकिल है एंड आवागमन का चक्र है, तो उससे उसके पास उसके लिए हमें प्रभु का भक्ति करना चाहिए। तो हमें जो भी दिक्कत आ रही है तो हमें उसके प्रभु पर भक्ति करना चाहिए और गीता के बताए गए भगवत गीता के बताए गए मार्ग को फॉलो करना चाहिए। जैसे कि एक सूरज, जैसे आपने बताया कि एक सूरज की किरणें बादल को छाड़ देता है, उसी तरह प्रभु की भक्ति हर हर कष्ट को निवारण कर देता है। तो हमेशा हमें प्रभु की भक्ति करना चाहिए। तो प्रभु की भक्ति जैसे कि अगर सुबह भी उठे तो ऐसा कि सुबह उठा नहाया वो प्रभु भक्ति करना करके नहा करके हमें वह करना चाहिए। खाना बना रहा हूँ प्रभु को भोग लगा करना चाहिए। तो इससे क्या होगा, हमारा पूरा मन जो होगा प्रभु की भक्ति में लगा रहेगा और हमारा मन जहाँ लगा रहता है वहाँ पर हम लोग उसी के प्रति रहते हैं। तो प्रभु भक्ति करने के बाद हमारा जो भी दुख सुख है वो अपने आप खत्म हो जाता है। तो प्रभु की भक्ति हमेशा करते रहना चाहिए और इसके बाद प्रभु के बताए गए मार्ग पर हमें चलना चाहिए, उसके बताए गए काम पर करना चलते रहना चाहिए। तभी हम इस डेथ एंड बर्थ के साइकिल जो आवागमन का जो चक्र है उससे दूर हो सकते हैं, अपनी भौतिक जीवन की बहुत सारी परेशानियों से भी दूर हो सकते हैं। तो प्रभु की भक्ति प्रभु भक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण। प्रभु भक्ति से हमें जैसे कि भगवान में भी भगवान भक्त की हमेशा ध्यान रखते हैं, उसी तरह हमें प्रभु भक्ति हमेशा करते रहते, प्रभु हमेशा हमारा ख्याल रखते हैं जी। प्रभु जी आज हमने ये सीखा। हरे हरे कृष्ण प्रभु। हरे कृष्णा सर, थैंक यू सर। सर ने ऑलरेडी सारा कुछ बताया और आज हम लोगों ने देखा कि कैसे जब यहाँ पे बताया गया है कि कैसे जब जो हमारा इंटेलिजेंस है अगर किसी माया में अगर जो माया के जंगल में अगर मोह में अगर जो है वो गुमराह रहता है खोया रहता है तो वो कैसे जो है वो फिर हम लोग जो सुनते हैं या फिर सुनने जा रहे हैं उसके प्रति हम लोग सैडनेस हमारे अंदर आ जाता है। और ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है कि जो भी हम लोग जो वैदिक जो रिचुअल्स हैं उसके थ्रू हम लोग जो है भगवान के डिफरेंट हम लोग यज्ञ करके भगवान को हम लोग अचीव करना चाहते हैं। तो उसके अलावा यहाँ पे सिंपली यहाँ पे बताया गया कि अगर हम लोग सिर्फ डिवोशनल सर्विस हम लोग करें लॉर्ड कृष्णा के लिए तो हम लोग डिवोशनल सर्विस से ही सारे हम लोग जो रिचुअल्स हैं वेदास को उसके इक्विवेलेंट होता है। तो हम लोग को सिंपली अगर हम लोग जिस तरह से यहाँ पे एग्जांपल में सर ने भी अच्छे से एक्सप्लेन किया कि माधवेंद्रपुरी हैं उनका एक ग्रेट डिवोटी है और उस तरह से ही वो भगवान का जो डिवोशनल सर्विस किए तो जितने भी रिचुअल्स हैं जितने भी उससे वो इक्विवेलेंट होता है। तो हम लोग को भी और इस कलयुग में भी बताया गया है कि जो प्योरिटी है वो प्योरिटी जो है वो नहीं है और इस वजह से जो जैसे जो जितने भी युग धर्म है जैसे सतयुग में बोला जाता है कि जो मेडिटेशन के थ्रू हम लोग भगवान के पास हम लोग कनेक्ट कर पाते थे और त्रेता युग में बोला जाता है फायर सेक्रीफाइस करके यज्ञ करके जो है वो भगवान से आत्मा को परमात्मा जो कनेक्ट करते थे वो हम लोग कर पाते थे और द्वापर युग में जो डीटी वर्शिप है उसके थ्रू हम लोग भगवान को अचीव कर पाते थे। और यहाँ पे क्लियरली जो है जब चैतन्य महाप्रभु प्रभु जब आए तो उन्होंने बताया कि हम लोग सिंपली संकीर्तन के थ्रू ही हम लोग भगवान को अचीव कर सकते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पे जो श्रील प्रभुपाद हैं अपने पर्पट में बता रहे हैं कि हम लोग सिंपली भगवान को जो है डिवोशनल सर्विस के थ्रू हम लोग अचीव कर सकते हैं। और भी बहुत सारे मेथड हैं जिस तरह से बताते हैं कि हम लोग जो है डायरेक्ट भगवान को अचीव नहीं कर सकते, हम लोग गुरु परंपरा जो है उस सिस्टम के थ्रू हम लोग भगवान को अचीव कर सकते हैं। जैसे श्रील प्रभुपाद ने बताया है कैसे हम लोग जो है वो क्वालिफाइड नहीं है कि जो भगवान को डायरेक्ट हम लोग वो करें तो हम लोग को गुरु के थ्रू ही हम लोग अचीव कर सकते हैं। तो हम लोग को उनके बताए गए जो इंस्ट्रक्शन है जैसे हम लोग उन लोगों को फॉलो करना चाहिए और
तभी हम लोग जो है भगवान का जो लोटस फीट है तभी हम लोग प्राप्त कर सकते, तो ये चीज आ देखे सर। हरे कृष्ण सर। हरे कृष्णा सर। हरे कृष्णा आत्माराम प्रभु, सतीश प्रभु, कुंदन प्रभु। तो आज बहुत ही सुंदर पाठ हम लोग पढ़े और सर ने डिस्कस किया है कि देयर आर मेनी गुड एग्जांपल्स ऑफ द लाइक द ग्रेट डिवोटी ऑफ द लॉर्ड हु बिकेम इनडिफरेंट टू द रिचुअल्स ऑफ द वैदिक सिंपली बाय डिवोशनल सर्विस टू द लॉर्ड। तो सर ने कहा कि दोज हु आर इन अपार्ट फ्रॉम दिस थ्री गुनास लाइक मोड ऑफ गुडनेस, मोड ऑफ पैशन एंड मोड ऑफ इग्नोरेंस, दे आर डिवोटीज एंड दे नॉट नीड टू फॉलो द वैदिक रिचुअल्स बिकॉज दे आर डिवोटीज, दे नो एंड ओनली दे डिड और दे डू That is the service to the Krishna. And Srila Prabhupada mentioned here that those who are devotee, the purpose of the devotee to accepting the four regulative principles and a service to the Lord. The main purpose is that ki to get the shelter of the lotus feet of the Krishna. And Prabhupada also mentioned that is the main purpose of the Vedas also, to achieve the Bhagavad Bhakti. And that we can understand from the story of the Madhavendra Puri, that is very nice story that we heard that Bhagavan always keep his eyes on the devotee because we not need to express our desire. Krishna know everything, not need to prayer what we need, but Krishna know what we needed, so Krishna give us. तो जो महान भक्त होता है तो Krishna हमेशा उनको साथ रहता है, जो सारे ने पहले भी discuss किए कि इस मैटेरियल वर्ल्ड में नो कोई मेरा शत्रु भी नहीं है तो कोई मेरा मित्र भी नहीं है, ऑल आर इक्वल, बट जो मुझे मेरा शरण लेता है, जो मेरे मुझे जो स्मरण करते हैं, मैं उनके पास ही रहता हूँ। तो हम लोग ये समझ सकते हैं कि कृष्णा ऑलवेज उनका डिवोटी के साथ है। हम लोग कभी कृष्णा को भूल सकते हैं बट कृष्णा कभी नहीं। तो इस स्टोरी में हम लोग ये सीख सकते हैं कि हम लोग एक कदम आगे जाएंगे, कृष्णा 10 कदम हम लोग को आगे लेके जाते हैं, और कृष्णा कभी नहीं जो भूलते हैं। और सर ने जो कहा कि जो कृष्णा सूर्य सम माया अंधकार, तो जहाँ कृष्ण तहा नहीं माया रोधिकार, सो गॉड इज लाइक द लाइट एंड माया इज लाइक द डार्कनेस। जब हम लोग कृष्णा के संग में रहेंगे, साधु संग में रहेंगे, कृष्णा को शरण करेंगे, तो माया का भी हम लोग को कैप्चर नहीं कर पाएंगे। सो जैसे कि डार्कनेस सनलाइट से दूर हो जाता है, ऐसे कृष्णा सारे माया को दूर कर देते हैं। तो दैट इज ओनली अचीव we should achieve, that is the purpose of our life or purpose of our Vedas, to achieve the Bhagavad Bhakti by the devotional service to the Lord. That is the main learning point that we have learned today. Hare Krishna. Thank you. Beautiful. Thank you. Hare Krishna. आज हमने पढ़ा कि जब हम इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में आते हैं तो हम लोग माया रूपी अंधकार से घिरे हुए होते हैं, पर ऐसा नहीं होता है कि कृष्ण से हम अलग हो गए होते हैं। कृष्ण जो है वो हमेशा हमारे साथ होते हैं, पर क्योंकि हमें सेल्फ रियलाइजेशन नहीं होता है,
और अज्ञानता के कारण हम अपने और कृष्ण के बीच जो संबंध है उसको समझ नहीं पाते हैं, इसलिए हमें कभी कभी लगता है कि कृष्ण हमारे साथ नहीं है। लेकिन सर ने जैसा कि आज बहुत ही ब्यूटीफुल एग्जांपल दिया कि जब क्लाउड कवरिंग होता है तो ये तो हम सूर्य को देख नहीं पाते हैं, पर ऐसा नहीं है कि सूर्य नहीं होता है, सूर्य हमेशा होता है पर क्लाउड कवरिंग के कारण वो दिखता नहीं है। सिमिलरली कृष्णा सबके हार्ट में होते हैं, पर अज्ञानता रूपी क्लाउड कवरिंग के कारण हम कृष्ण से अपने संबंध को समझ नहीं पाते हैं। और माया के प्रभाव में हम हैप्पीनेस प्राप्त करने के लिए कई तरह के कर्म कांड और कई तरह के रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं, और बहुत सारे मंदिर और होली प्लेसेस में जाते हैं, बहुत सारे डेमी गॉड्स की पूजा करते हैं। पर जो डिवोटीज होते हैं, जो कृष्णा कॉन्शियसनेस में होते हैं, जो भक्त जो लोग कृष्णा को अपने डेली लाइफ का पार्ट बना लेते हैं, तो वो सारे कर्म कांड से मुक्त हो जाते हैं। जो भी शास्त्रीय ज्ञान और वैदिक नॉलेज है उनका, उनको सारे ज्ञान का जो सार है उन्हें पता होता है, और हैप्पीनेस के लिए उन्हें कहीं मतलब किसी भी कर्म कांड या कोई भी रिचुअल परफॉर्म करने की आवश्यकता नहीं होती है। और भगवान खुद ही मतलब ध्यान रखते हैं, जैसा कि हमने माधवेंद्रपुरी जी के एग्जांपल से देखा कि भगवान खुद ही अपने डिवोटीज का पूरा ध्यान रखते हैं, उनके हैप्पीनेस का, उनके जरूरतों का पूरा ध्यान रखते हैं। तो यही हमने पढ़ा सर आज। हरे कृष्ण। थैंक यू अभिनव। हरे कृष्णा पीयूष। हरे कृष्णा सर। हम लोग सर रूपा जो है हम लोग को ये बताते हैं कि जहाँ पे जो है भगवान रहते हैं, जहाँ पे कृष्ण रहते हैं, वहाँ पे जो माया का जो प्रभाव है वो समाप्त हो जाता है। और सर ने जो है एग्जांपल भी दिया था क्लाउड कवरिंग और सनलाइट का, और ये भी है कि जहाँ पे डार्कनेस है अगर वहाँ पे भी अगर जो लाइट आ जाती है तो लाइट से भी जो है वो डार्कनेस जो है वो चली जाती है, मगर उसको किस तरह से जो है हम लोग देख पाए। क्योंकि हम लोग जैसे अभिनव ने भी बोला कि संसार के अंदर आने के बाद में जो है हम लोग माया से इतने ज्यादा जो है वो जकड़ जाते हैं उसके प्रभाव के अंदर कि हम लोग जो है भगवान को जो है वो देख ही नहीं पाते। और प्रभुपाद जो है हम लोग को बताते भी हैं कि हर जीव के अंदर जो है भगवान जो है वो विद्यमान है, कृष्ण विद्यमान है, परंतु हम जो है उन्हें देख नहीं पाते, इसलिए क्योंकि जो है हम लोग माया रूपी अंधकार से जो है वो ढके रहते हैं। और इससे जो है बाहर आने के लिए जो है कई बार जो है हम लोग शास्त्रों के अंदर जो रेगुलेटिव जो प्रिंसिपल्स जो दिए रहते हैं उनको जो है हम लोग फॉलो जो है वो करते हैं, मगर यहाँ पे जो प्रभुपाद बता रहे हैं कि मगर जो ट्रू डिवोटीज होते हैं, जिन्हें पता है कि वेदास का जो है ट्रू पर्पस क्या है, और पिछले कुछ क्लास पहले भी जो है हम लोगों ने ये पढ़ा भी था कि जो है वेदास का जो ट्रू पर्पस है, ट्रू मीनिंग है, वो यही है कि ये समझना कि हमारा और भगवान का जो संबंध है, जो रिलेशनशिप क्या है, उसको जो है समझना। जो प्रभुपाद बता रहे हैं कि यहाँ पे जो भी मनुष्य, जो भी व्यक्ति जो डिवोशनल सर्विस में जो रहता है, उन्हें जो है वेदास के जो है रिचुअल्स उनको जो है फॉलो करने की कोई आवश्यकता नहीं रहती, क्योंकि वो लोग जो है हर समय ट्रांसेंडेंटल स्टेट के अंदर रहते हैं और हर वक्त जो है भगवान का जो है वो लोग स्मरण करते रहते हैं। और यहाँ पे जो है सर एग्जाम्पल भी जो है हम लोगों ने देखा है कि श्री माधवेंद्रपुरी जी का पूरा जो सर ने जो है स्टोरी बताया, उससे भी जो है हम लोग को ये सीखने को मिलता है कि जब भी जो है हम लोग एक डिवोशनल स्टेट के अंदर जब पहुंच जाते हैं तो भगवान भी जो है वो हम लोग के प्रति जो है इतना जो है प्रेम रखते हैं कि किस तरह से जो है वो खीर चुरा के जो है उन्होंने रखा अपने भक्त को देने के लिए, तो कितना जो है वो प्रेम करते हैं अपने भक्तों से, ये जो है हम लोग को देखने को मिला आज। जो आज जो है हम लोग ये सीख सकते हैं सर कि जब भी हम लोग कृष्ण भावनामृत के जो पथ पर जब चलते रहेंगे तो धीरे धीरे जो है भगवान जो है वो हम लोग के प्रयास को देख के, हम लोग के भाव को देख के, हमारे जो माया रूपी जो अंधकार है, जो हमारा इग्नोरेंस है, उसको जो है वो धीरे धीरे जो है वो समाप्त करेंगे। और जो भी मनुष्य, जो भी व्यक्ति, जो भी मानव जो जब कृष्ण भावनामृत के पथ पर जो है वो चलकर जब परफेक्शन को जब वो अचीव कर लेते हैं तो उन्हें जो वेदास के अंदर, उपनिषद के अंदर जो दिए गए जो राइट्स और रिचुअल्स है उनको जो है फॉलो करने का आवश्यकता नहीं रह जाती है। तो आज के श्लोक से ही सीखे सर। हरे कृष्णा सर। हरे कृष्णा। थैंक यू पीयूष। वेरी ब्यूटीफुल। हरे कृष्णा। रोहित। हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद। आज के पर्व में हम लोगों ने यही सीखा
जैसे कि हम लोगों के मतलब आसमान में अगर बादल छा जाता है तो हम लोग को सूर्य दिखाई नहीं देता है, और बादल हटने के बाद ही सूर्य दिखाई देता है। उसी तरह से हम लोगों के जीवन में भी हम लोग जो कर्म कांड है, अगर हम लोग उसमें उलझे हुए रहते हैं तो हम लोगों को प्रभु की जो भक्ति है वो दिखाई नहीं देती। तो हम लोगों के जीवन में जो कर्म कांड के कारण जो उलझने आ जाती है, तो बादल उसको हटाने के लिए हम लोगों को प्रभु जी ने भागवत गीता का पाठ करने का बता कर गए हैं कि भागवत गीता का पाठ करेंगे, और यह हम लोगों का फाउंडेशन भी है प्रभु से हम लोगों को कनेक्ट होने का। और आज हम लोगों ने ये भी देखा कि प्रभु अपने भक्त का कैसे ध्यान रखते हैं, भक्त के मन में मात्र आने से कि हमको ये खीर खाते तो अच्छा लगता, उसके मन में आया भी, जबकि वो प्रभु को बोला भी नहीं कि हमको खीर चाहिए, तो उसके मन में आया, और वो जब भक्त को लगा कि नहीं हम ये गलत कर देते, और वहां से चले भी गए मंदिर से, तो प्रभु जी ने उनके लिए खीर का स्पेशल इंतजाम करके उनको उनके पास पहुंचवा दिया। तो यहाँ से हम लोग यही समझ पाते हैं कि अगर हम लोग भक्ति में अच्छे से रहते हैं तो प्रभु हम लोगों का कितना ध्यान रख सकते हैं, और हम लोगों को हमेशा कृष्ण भक्ति में रहना चाहिए, और यही सीखा हम लोगों को। हरे कृष्ण, थैंक यू रोहित, ब्यूटीफुल। हरे कृष्ण, सुनो। हरे कृष्ण प्रभु, आज हम लोग ने यही सीखा कि से बादल सूरज को घेर, और हम लोग सोचते हैं अभी सूरज छिप चुका है, सही हम लोग का जीवन है, हम लोग भक्ति करेंगे, कृष्ण भगवान की भक्ति करनी चाहिए, जो ये मानव शरीर मिला है उसमें भक्ति करना चाहिए, और अपना ये जो शरीर से छुटकारा पाना चाहते इसलिए कृष्ण भगवान की भक्ति करनी चाहिए, जीवन मृत्यु से दूर होना चाहिए, जो बार बार ये धरती पे आना जाना लगा हुआ है, अगर इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो हमें कृष्ण भगवान की भक्ति करनी चाहिए, सत्संग कीर्तन में जाना चाहिए, करना चाहिए। और जिसकी सर ने बताया कि कृष्ण भक्ति में दोस्त मतलब बताए भी नहीं कि ये खीर हमको खाना चाहिए, मतलब अच्छा है, पसंद है हमें खीर, इन भगवान के मन की बात को सुन के डायरेक्ट उनके पास खीर लेके आ गए। सही हम लोग अपना कृष्ण भगवान से भक्ति में जुड़े रहेंगे तो हम लोग जो मन में रहेगा वो पूरा होगा, हमने यही सीखा सर। हरे कृष्ण, थैंक यू। सुनो, मन में गलत सोच मत रखना, ठीक है, कृष्ण भक्ति के टाइम ठीक। हरे कृष्ण, थैंक यू सोनू, ब्यूटीफुल, विल स्टॉप हियर टुडे, थैंक यू वेरी मच।